दस्ते बला को अर्श का, दस्ते बला को अर्श का जीना बना दिया, जंगल को मुस्तफा का मदीना बना दिया, जर्रों को उठाया नजफ का नगीना बना दिया, हुसैन तूने मरने को जीना बना दिया। मैं ये अर्ज करांगा कि हजूर ने पैंतर पाक में शरफ अता फरमाया और हजूर तो फौरन बाद पैंतर पाक में जिना नाम आ गए मौला कायनात करम अल्लाह वजल करीम कौन अली अली हक दे बली ने अली शेरे जली ने अली हैदर करार ने अली लापता ने अली फराफिल्ला ने मेरी निगाह में चली मेरे वजदार में चली जारा दे गुलजार में चली नबी दे प्यार में चली दोनों का प्यार का सुभान अल्लाह मेरे आका ने इरशाद फरमाया आना मदीना जो इनमें वाली और बाबू हा मैं इलम का शहर आ अली इसका दरवाजा लेकिन बहर में जाना है कि मौला कायनात ने ऐलान फरमाया हजूर को जबरील एक बारी आता है मेरे को जबरील दो बारी आता है मसला हजूर को क्या है अली तुसी गल कीती है अर्ज कीती हजूर कीती है क्यों कीती जे जबरील तुहाडे कोल किवें जांदा है जबरील तो मेरे को वही लेके आंदा है अर्ज कीती हजूर आप ने फरमाया सुभान अल्लाह मैं किवें आके ते तुसी फरमाया आना मदीना दे इल्मे वाली और बाबू हां मैं इल्म दे शहर आ अली दा दरवाजा ते आका मैं इस निस्बत दा लाके है आपने एक दिरम अल्लाह दे रस्ते में सदका कीता और हुजूर दी उम्मत नूं ऐ शर्फ हासिल ने कि जिहड़ा एक दिरम दवे अल्लाह दे राह विच अल्लाह नूं दा अजर दिंदा है अल्लाह दे राह विच एक खर्चुणा अल्लाह दा अता फरमांदा है दरवाजा है आपने एक अनार पकड़ के अपनी चोली में छुपा लिया पता लगे कि मौला अली जवाब की देना है हजरत मौला अली को जो थाल गया आपने गिने आपने फरमाया एक दो तीन चार पांच छह आपने फरमाया नौ बंदे ने तफसीर कबीर उठा के देखो अलामा फखरुद्दीन राजी ने बड़ी खूबसूरत वाकया लिखा कि आप खाना खा रहे सन जौ दी रोटी के टुकड़े खा रहे ते पसीना मुबारक मत्थे ते आ गया एक संगी कोल बैठा सी अर्ज कर लगा हजरत एक सवाल पूछना है आप ते ओ हस्ती हो के खैबर दरवाजा इतने सहाबा को पटिया नहीं सी जाता आपने शहादत की उंगली नाल पट के भरा सटिया है हजरत इमाम हसनैन करीम मैं नबी पाक को बड़े प्यारे सन और जो जन्नत बनाई गई ना जन्नत बनाई गई जन्नत दी मेहराबा बनिया जन्नत दी हुरा बनिया
جنت ایمان بنے جنت دیا نہرا بنیا جنت عرض کرنا کہ یا اللہ ایڈی سونی میرے بنائی بندے میرے وہ دیں جہے میرے تو ول ہو جنہیں جہے قدم رکھنا میرے اندر میرا حسن اگے نال چوکھا ہو جائے کچھ بندے ایک ہوں شکل کے کچھ ایک ہوں عملہ کے کچھ جی عملہ کے کچھ نے وہاں جنت نہ ہی جان کہا میرے وہ بندے نہیں جہے سونے عملہ والے ہونے چہرے والے ہو جی اندر نہ آنا تو میرا حسن اگے نال چوکھا ہو جائے جنت نے سوال کیا تو اللہ کہ نہیں فرمایا میں تم دو ہستیاں ہستیاں دوا گا جب وہ پیر رکھا گا جنت میں تیرا حسن اگے نہ چوکھا ہو جائے گا اس کی حضور کہنا کہ فرمایا ایک حسن عطا فرماوا گا ایک حسین عطا اپنی والدہ کو لگے کہہ لگے میری سونی ایک حسین دی حضرت امام حسن نے پوچھے حضرت فاطمہ زہرا نے فرمایا اگر میں حسن دی کہاں حسین کا دل ٹوٹے گا حسین ہی چنگی کہاں تو حسن کا دل ٹوٹے گا پر میں تھی اپنے بابا علی کو جاؤ فیصلہ انہوں کو کراؤ دونوں بھائی گئے تختیاں لے کے بابا میری سونی ایک حسین دی آپ نے ویکیا تو حضور کا فرمان یاد آ گیا آپ نے کہا میں حسن کی کہاں حسین کا دل ٹوٹے گا حسین کی کہاں حسن کا دل ٹوٹے گا پر میں اپنے نانے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چلے جاؤں تھوڑا فیصلہ وہی کرن دے حضور نبی پاک نے فیصلہ یہ کرنا سی جبریل امین آ گئے آپ نے فرمایا چنگا یہ جبریل تو فیصلہ کر جبریل امین نے عرض کی تھی حضور میں تو غلام ہے اس در کا تے آپ فیصلہ نہیں کر سکے مولا علی فیصلہ نہیں کر سکے اگر حکم ہو جائے تو میں اللہ کو فیصلہ نہ کرا لیا بال کی تختی ذرا شان دیکھو نواز رسول امام علی مقام حسنین کریم نے ذرا شان تک کتنی شان ہے یہ تختیاں جتیاں نے فیصلے رب پیا کرتا ہے جبریل امین واپس آئے ایک سیب لیا ایک ٹکڑا حسن نے دیتا ایک حسین کہنے لگے جی اللہ نے فیصلہ فرمایا ہے کہ حسن دی بھی بڑی سونی ہے حسین دی بھی بڑی سونی سبحان اللہ انہوں نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ آخر وچ میں ہی کہاں گا پانی پیو تو یاد کرو پیاس امام کی سبحان اللہ انہوں نے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ پانی پیو تو یاد کرو پیاس امام کی اگر کسی کو خواہش ہے کوثر کے جام کی اور سانوں اس مہینے وچ امام علی مقام ذکر اہل بیت پاک حضور دی آل پاک دا ذکر بار بار سنن دی کرن دی اللہ توفیق عطا فرمائے آمین سب تو پہلا میں عرض کراں گا اسی اہل سنت آں اللہ تعالی نے سانو سچا مسلک عطا فرمایا جن وچ نہ بگزے صحابہ نہ بگزے اہل بیت پاک اسی نبی دے گھر والے دے بھی خادم آں نبی دے در والے دے بھی خادم آمین بل واسطہ بلا واسطہ روحانی طور تے جسمانی طور تے جیڑی بھی چیز میرے کملی والے نہ تعلق رکھتی ہے ساڈا سنیاں دا اپنے آپ انہیں نہ تعلق ہو جائے بلکہ اسی وہ گیوری قوم سننی آ کے اسی جتوں ساڈا مرشد گزر جائے پیر ساڈا اکمل ہوئے آلہ ہوئے تے اسی اس گلیاں دے بہت سے لیندے ہاں تے اسی کہندے ہاں جتوں پیر میرا لنگ جائے وہ گلیاں حمد مکار اگر امت دا ولی گزر جائے تے اسی ایڈا احترام کرتے ہاں جنہ دی راگ راگ میں خون رسول ہے سبحان اللہ اگے تشریف لے آؤ جنہ دے اٹھنا بیٹھنا اور ہم شکل مصطفیٰ نے شفیع مصطفیٰ جتنا بھی ذکر کریے اتنا تھوڑا ہے اسی ذکر ساڈے ذکراں دے اہل بیت پاک ہون یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ساڈے ذکراں دے محتاج نہیں نے اسی ذکر اس واسطے کرتے ہیں کل قیامت والا دن ہوئے گا نفسا نفسی دا دور ہوئے گا نہ باپ بیٹے دا ہوئے گا نہ بیٹا باپ دا ہوئے گا سورج سوا نیزے دے اوپر آیا ہوئے گا تے او جویں حضرت یوسف علیہ السلام دے خریدار بڑے سن تے لکھاں روپے کسی نے لائے دی مائی سی ایک اونے کو روپیے دے کوئی سن تے اونے اٹی سٹی سبحان اللہ تے لوکاں نے کہا یوسف دے بڑے بڑے خریدار نے تیری اٹی ایتھے کی کرے گی انہیں کہا گل اٹی دی نہیں گل خریدارا دی سبحان اللہ جدو خریدار یوسف دے خریدارا نو آواز پوے گی نا تے ہزاراں والے بھی جانے نے تے اٹی والے دے وی اوہی مول پینا ہو تے گل ہے کہ اس گھرانے دے وچ مخدوم کائنات حضور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا
या हसनैने करीम मैं अपनी बारगाह में जिस गुलाम को कबूल फरमा लेना है उन्हें बारे न्यारे हो जाने प्यार ने क्या सुना मैं अर्ज कर रहा कि असी ऐले सुन्नत आ घर वाले दे भी गुलाम आ दर वाले दे भी गुलाम आ जिन्हां दा मैं खादिम आ जितो फैज साडा हजरत कहने वाले शरीफ का चलिया शर कुशरी वाली सरकार ताजदारे हजूर शेर रबानी रहमतुल्लाह ताजदारे शर कुशरी आप अपने बेलिया में बैठे सन कद्दू का तस्करा छिड़ गया कद्दू का किसी के मुंह कद्दू निकल गया आप नाराज हो मैं बेलिए कद्दू का कमाल नहीं गल नस्बत हजूर दी हजूर की नस्बत का कमाल है इन कद्दू नहीं आखना इन कद्दू शरीफ आखना क्या सुहाना असि तो भैया शरीफा वाले हाँ गल है हजरत कैलम वाला शरीफ शरपुर शरीफ अजमेर शरीफ बगदाद शरीफ असि तो जिन्ना शुक्र करिए अल्लाह का उन्ना थोड़ा है कि साडे आसे पासे कोई बदमाश है ही नहीं असि उठते हैं या शेर रबानी को जाने या पीरे गिलानी को जाने या इतने जे नूर की ना नूर साहब उन्होंने मियाँ नूर नूर साहब उन्होंने बाजार से चले जाते हैं अजमेर शरीफ भी साडा बगदाद शरीफ भी साडा अजमेर सरहंद शरीफ भी साडा चूरा शरीफ भी साडा क्या सुहाण अल्लाह कद्दू तो गल मैं छेड़ी है मैं किन्ने शरीफ थोड़े सामने गिन दिते ने आसे पासे साडे जेड़े ने रहते शरीफ ने अल्लाह वालियां दी बस्तियां असि उन्होंने गुलाम सानू अपनी गुलामी ते फखर है कि कल क्यामत दा दिन होवेगा ना क्योंकि असि इमामां पाकां दा भी दिन मनांदे आ सदीक अकबर का भी दिन मनाते हैं फरूके आजम के भी गीत गाते हैं हजरत अज़वाजे मुतहरात का भी जिक्र करते हैं कल क्यामत वाले दिन जो अपने अपने बंदियां अपने अपने इमाम के नाल पुकार पैनी है जरा गेर से सही तेरे इमाम है कि और किसी आवाज ना मारी तो गुस्से पाक ने नहीं छड़ना क्या सुहाना था बल्कि अपनी टोपियां ला के जुमेरात जुमेरात जुमेर उगरा ही होती है उगरा ही के बावजूद सारिया मसाजत क्यों ज्यादा ने ए करम है कमली वाले का दोनों कर हजूर ना अल्लाह का वादा है कि महबूबा तेरा गुजरे है जमाना आने वाला जमाना गुजरे ना बेहतर होगा तो तेरे गुलाम क्यामत तक बदने ने जो गुलाम बदने ने उन्हों का मकान भी बदना है मकीन भी बदने ने मसाजत भी बदनी ने इस वजह हजूर का फैजान लेंगे मदीने शरीफ तो खिराज लेंगे किसी से असि मुताज नहीं मैं अर्ज कर रहा कि यह पाक हस्तियां जड़िया ने पाक हस्तियां हजूर ने पंजतन पाक हो या जेड़ी गली भी हजूर ना लग गई बल्कि अहले सुन्नत दा अकीदा है कि जिथे मेरे कमली वाले हुण आराम फरमा ने ओ जिहड़ी मिट्टी दा टुकड़ा है जेड़ा हजूर दे जिस्मे पाक नाल लगा है ओ अर्शे उला तो भी आता है उस मिट्टी दा कमाल नहीं है कि मदीने दी मिट्टी ना मदीना बनी कमली वाले दे सदके उहने कहा कि हजूर दे जिस्म ना जिहड़े जर्रे लगे ने ਉਹ ਅਰਸ਼ੇ ਉਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਆਲਾ ਜ਼ਰੇ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੌਰ ਕਰੋ ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਮਿੱਟੀ ਦੇ ਜ਼ਰੇ ਲੱਗੇ ਨੇ ਉਹ ਅਰਸ਼ੇ ਉਲਾ ਤੋਂ ਵੀ ਆਲਾ ਬਣਦੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿੰਨਾ ਰਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਫੋਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੁਹਾਣ ਅੱਲਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੀ ਕਾਇਆ ਕਰੀਮਾ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਬਾਨ ਪਾਕ ਬੜੀ ਪਿਆਰੀ ਲੱਗਦੀ महबूबे करीम नबी पाक के सीने दे नाज़िल फरमाया लेकिन जो पहलू आंदे ने ना फिर कहने महबूब मेरे वो तू आख ना जरा क्या सुभान अल्लाह कलाम तो लेके बदनास दी गल लियान वाला जबरील है सुभान अल्लाह कलाम अल्लाह दा है हजूर के सीने से नाजल होया लेकिन जो अमूर आते ने जिस तरह नमाज का जिक्र आया फिर भी उसे भी कुल का लफ्ज बोलिया गया और इसी तरह कुल्ला अदवा जड़ा है हजूर तो
महबूब तुसी कह रहे हो मेरे वालों ज्यादा की आखा। और हर बंदे जितने भी अल्लाह ताला ने और अल्लाह के रसूल ने सानू मुहब्बत अता फरमाइया, मां की मुहब्बत, भाई की मुहब्बत, बाप की मुहब्बत, बेटे की मुहब्बत, ममता मां की मुहब्बत, रिश्तेदार की मुहब्बत, हर मुहब्बत सुन्नत है। लेकिन जो हजूर की करामतदारी की वारी आई अल्लाह ताला ने कुरान की नस नाल की हर मुसलमान मोहम्मद के उ मुहब्बत को फर्ज फरमा दिता। हर मुहब्बत सुन्नत हजूर ने अपनी वालदा मुहब्बत करके दसी इंज मुहब्बत करनी चाहिए। अपने आप की जहरी तौर पर तो मशीरा नहीं सी हजरत सीमा के नाल मुहब्बत करके फरमाया ए मेरी हलीमा की बेटी है, मेरी बहन है, इस तरह मुहब्बत करनी है। भाइयों का मुहब्बत, मुसलमानों नाल मुहब्बत, अखूत भाईचारा। तो मैं उस कह रहा कि हर मुहब्बत हजूर ने सानू दसी। लेकिन जो हजूर की कराबतदार की मुहब्बत आई ना उदो अल्लाह ने फरमाया अपने वालों ना आखी, जो अपने वालों आखेगा हो सकता है मुहब्बत करे या ना करे। तो जो कुल कह देना कि मैं नहीं पे करता, मैं तुम्हें मिसाल देना, मौलाना मनीर साहब ने करी, अशरफ आसफ साहब ने, यह तो दरबार शरीफ तो पैगाम को लैके आते हैं। कह रहे बेलियो साइया ने पैगाम भेजे मेरे हाथ से हुक्म मैं उन्होंने पहुंचाता पाया, जबान मेरी भी हिलती है, गल हजरत कहने वाले वाले की मेरी नहीं समझते हो ना। अल्लाह ने फरमाया हर मुहब्बत महबूब तू बयान कर दे, मां की मुहब्बत भी बयान कर, भैन की मुहब्बत भी बयान कर। लेकिन जो तेरे किराबतदारा की वारी आएगी ना फिर तेरे वालों नहीं होगी, वो मुहब्बत मेरे वालों होगी। आगे कोई इतराज ना कर सके कि पहला कहन वाला कौन है, इलमान का वाला कौन है, हुक्म देने वाला कौन है। फरमाया महबूब कुल तुसी मेरे वालों कह दो या अल्लाह की कहना है, पर मैं तेरे साहबा सलाह बना रहे ने महबूब नु जाके हदिया पेश करिए, क्योंकि आका ने शिरक के अंधेरे में सानू कढ़ के अल्लाह वाला अल्लाह का घर विखाया है कि बुत साडे खानका के विचों त्रोड़े ने सानू नमाज रोजे हज ज़कात का हुक्म फरमाया है। क्यों ना हजूर को असं हदिया पेश करिए, उजरत पेश करिए। किसी ने कहा हजूर को सोना दे, किसी ने कहा हजूर को चांदी दे। आप मिंबर ते खड़े हुए फरमाया मेरे साहबा मैं वो इमाम उल अंबिया बन के आया, नबिया का सरदार बन के आया, अगर मैं उंगली का इशारा करा चंद तो टुकड़े कर दा क्या सुहाण अल्लाह। मैं वो नबी बन के आया कि अगर अली की नमाज असद वेले कजा हो जाए तो मैं अली की नमाज वास्ते सूरज नू मोड़दा। मैं वो नबी बन के आया जेने मैं कंकरां नू इशारे करा कंकर कलमा पढ़ जा। मेरे साहबा मैनू सोने चांदी की जरूरत नहीं है, अगर मेरे नाल तुसी मेरी उजरत और हदिया ही देना चाहते हो फिर मेरे किराबतदारा नाल जिथे मेरी निस्बत है मुहब्बत की निशानी है। जितनी निस्बत हजूर दियां ने इतने हुक्म की होया महबूब ऐलान कर दियो कुल ला असलकुम अलैहि अजर इल्ला मुवद्दता फिल कुरबा। कुरबा जमा है कि नहीं रिश्तेदारा दी जमा है कि कुरबा जितने ने ना हजूर दे निस्बत वाले जितने हजूर ने निस्बत कायम रखी है उनकी हया भी करनी जे, उनका अदब भी करना जे, ते मुहब्बत नहीं करनी उन्हां नाल मुवद्दत करनी। तुसीं कहोगे मुहब्बत विच ते मुवद्दत विच की फर्क है, ते मैं तुहानूं अर्ज करना चाहना कि मुहब्बत के कुछ असूल ने। मुहब्बत अगर कोल चंगा लगा मुहब्बत हो गई, कोल भैड़ा लगा मुहब्बत खत्म हो गई, घर चंगा लगा मुहब्बत हो गई, घर भैड़ा होया तो मुहब्बत खत्म हो गई। अल्लाह ने फरमाया मुहब्बत नहीं करनी मुअद्दत करनी है, यानी खत्म होने वाला पहले ही ना हो। मैं एक आदमी दीन ने पूछा कि मुअद्दत और मुहब्बत में की फर्क है, वो कह रहा जी मुहब्बत कोल चंगा होया मुहब्बत हो गई, घर चंगा लगा मुहब्बत हो गई। मैं कह जी मुअद्दत की चीज है जी अल्लाह ने फरमाया हजूर के रिश्तेदार किराबतदार मुहब्बत नहीं मुअद्दत करनी। वह कह लगा जी फर्क ये कि जिस तरह मच्छी पानी नाल मुहब्बत करनी है ना, एक सकिंट भी जी है ना वो पानी तो बगैर नहीं रहती। मुअद्दत मानी आए कि मोमन वो होता है जो हर लम्हे उठते बहते दस रोजा नहीं चार रोजा नहीं बल्कि हर साल अली का जिक्र होना चाहिए।
इस्तेमाल फरमाए। किसी शायर ने बड़ा खूबसूरत कहने के रोशनी पाई है कि अल्लाह ने जरा कुल फरमाया ना, उन्हें तो शायर कहता है कुल कह के अपनी बात भी तेरे मुंह से सुनी। क्या सुहाना शायर कहता है कुल कह के भी अपनी बात तेरे मुंह से सुनी, इतनी प्यारी लगती है खुदा को गुफ्तगू तेरी। कि अल्लाह करीम ने गुफ्तगू हुजूर की कितनी सोहनी लगी। फरमाया महबूबा मैं भी यह कहना चाहना तो मैं कह सकता सा डायरेक्ट, लेकिन महबूबा जरा जबान खोलना तो मेरा पैगाम लोगों अपने मोमना अपने मन वाले दस दे कि जिथे तेरी रिश्तेदारी है उनकी हया करना मोमन के उत्ते फर्ज कर दिता गया। मैं अर्ज करांगा पंचन पाक की मोहब्बत होए, हजूर के किराबतदारा की मोहब्बत होए, हजूर की नस्बत की मोहब्बत होए, ये हर मोमन उत्ते वाजिब ही है। कुछ उलामा ने लिखे वाजिब है, उसने क्या फर्ज है, असं वाजबात से भी मनन वाले हैं फर्जा से भी मनन वाले हैं। कह दो सुभान अल्लाह। मैं अर्ज करांगा कि नमाज फर्ज है, नमाज फर्ज है, किसी हालत में किसी को नमाज माफ नहीं क्योंकि फर्ज है। नफल बंदा मुसाफर जरा नफल माफ नहीं, फर्ज भी हाफ हो जाते हैं, मतलब नमाजे कसर पढ़ता है वो जरा मुसाफर है, लेकिन फर्ज माफ नहीं। समझ लग गई? एक कराबत की मोहब्बत ऐसी है जी फर्ज की दी गई है, किसी सूरत की कदार नहीं। क्या सुहाना, इसी वास्ते साडा अकीदा है गमे आले मुस्तफा से कायम ये जिंदगी है, जिसे ये नसीबे गम हो उसे कौन सी कमी है। क्या सुहाना था, मैं अर्ज कर रहा कि हजूर के कराबत का ध्यान करना, जिथे जिथे हजूर ने अपनी निस्बत फरमाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है, जिथे मैं अपनी बेटी का रिश्ता किया और अपने निकाह वास्ते जेड़ी मैं बेटी कबूल की थी, अल्लाह करीम ने दोवे खानदान से जन्म की अग न हमेशा वास्ते हराम फरमा छड़। इसी वास्ते अल्लाह करीम ने हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कराबा इतने हुक्म जरा ना कुर्बान है कुल ला असलकुम अलैहि अजर इल्ल मुद्दता फिल कुर्बा। हजूर की कराबत आई, हजूर की निस्बत कहते सुहान अल्लाह। अपना खानदान हो मां भी आती बाप भी आता है, औलाद भी आती भैन भी आदि भरा भी आते, अपनी फैमिली का नजर मारो ना। तो कहते हैं मेरी भैन है, ए मेरा भरा है, ए मेरी घर वाली है, ए मेरे बच्चे ने, सारा कुछ कहते हो तो फिर अपनी कराबतदारी का इतना ध्यान करते हो। जिथे हजूर ने अपनी कराबतदारी लाई गई उसे कहते हैं मैं इंज मनना इंज नहीं, तू इंज उंज नु छड़ना। कोई कहता कोई कहता जी इंज मनो, कोई कहता जी उंज मनो, मैं कहता तू इंज भी छड़ना उंज भी छड़, तू कमली वाले नु ताका अल्लाह ताला दे रसूल मेरे आका मौला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज़े सत्तर टाइम नजदीक है, मेरी गल जरा ध्यान ना सुनना। अल्लाह ताला दे रसूल मेरे आका मौला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो घर मुतारफ कराए सन, दो घर, एक वो जिन्हां ने हजूर बड़ा मुकाम है सहाबा का जिन्हें मेरे आका का दीदार किया और दीदारे मुस्तफा की वजह ना अल्लाह ताला ने उन्होंने सहाबियत का मुकाम अता फरमाया। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तू बली मन रानी, ओ मेरे सहाबा तौर मुबारक, ओ मेरे सहाबा तौर मुबारक। अल की हजूर का भी मुबारक दे रहे हो, मक्का फतह किया जी इस चीज की मुबारक दे रहे हो, मदीने पाक हिजरत की इस चीज की मुबारक दे रहे हो, सरकार ने फरमाया ना ना तू बने मन रहा है इस चीज की मुबारक दे रहा है, जागते हो मैं मुहम्मद का चेहरा तक लिया। सहाबा वो सहाबा जिनकी हर रोज ईद होती थी, खुदा का कुर्ब हासिल नबी की दीद होती थी। दोनों का मेरे आगे ने फरमाया ला तमसु नारु मुस्लिमन मन रानी और मन रानी, फरमाया जिसने मेनू मुहब्बत और ईमान के नाल तक लिया पूरी कायनात नमाजी परहेजदार सालहीन नेक बंदे मुत्तकी एक तकड़ी में रखे जा
मेनू तकन वाला एक साफी एक तकड़ी में रखा जाए तो उनका ईमान भारा निकलेगा। क्यों? जेड़ा निदारे मुस्तफा की वजह अमल मिले है वह क्यामत तक सानू नसीब नहीं होना। तो उन्हें कह सारी जिंदगी भी नफर पढ़ते रहिए, सारी जिंदगी भी फर्ज नमाज़ एक भी ना कज़ा करिए, कुरान की तिलावत भी रोज करिए, लेकिन उन साहबान कुछ साहबी ऐसे सर जिन्हें नमाज पढ़ी नहीं सी। मेरे आकर जिन्हें एक बारी मेनु तक लिया ना क्यामत तक कोई नमाजी उसके बराबर नहीं हो सकता। उनकी वजह कि उन्हें अल्लाह ने अजर ही इतना दिता मेरा साहबी बना दिया। मैं अर्ज करांगा कि आज लोग कुछ नसीबो भी हैं जिन्होंने खाब हजूर मिलते हैं वो साहबी नहीं बनते। साहबी किस तरह बनता है? पहला हजूर से ईमान लेके आए, फिर हजूर का आदम सीने में रखे, नबी पाक की मोहब्बत अपने सीने में रखे, मिंबर के हजूर बैठे और सामने खड़ा हो गए जिम्मे मैं थोड़ी ज़ियारत कर रहे हैं तो देख रहे हैं और तुम मेनू देख रहे हो ए मंजर है। ओ इस तरह अबू बकर सदीक सामने बैठे थे, मौला अली सामने बैठे सन, हजूर मिंबर से जलवा फरमाते सन, साहबा टिक टिकी बन के तकते सन, वाह आका किते सोने, वाह चेहरा तकना, मां साग के काजल तकने, युवा के होंठ देखने, हजूर दे यदुल्ला वाले हाथ देखने, तो फिर अल्लाह ने साहबियत का मुकाम अता फरमाया। दौर का बड़ा मुकाम है जिन्हें हजूर नू तकिया अल्लाह ताला ने अहले बैत पाक नू तीन शर्फ़ अता फरमाए। असि कहने साहबी ना को कुछ लोग कहते हैं साहबी ना कहो वो आल ने, मैं कहांगा जी आल वास्ते जरूरी है हजूर ते ईमान लियाना, अगर जरूरी नहीं है तो फिर अबू लहब जिहड़ा नबी पाक दा चाचा सी चाचा सी लेकिन मुसलमान नहीं होया, ईमान लै आता तो वह भी फिर कुछ बन जाना सी, लेकिन उन्हें इनकार किया ना, तो सिर्फ अगर यह होता कि मैं खानदानी हाँ मैं ईमान नहीं लिया तो बंदा मुसलमान ही नहीं। सारे ऐमान उत्ते बैदे पाक उत्ते हजूर से ईमान लिया फर्ज दे, जिस तरह आम मुसलमान के उत्ते फर्ज है, जो कलमा पढ़िया क्या फिर तुमने चंदन से कलमा नहीं पढ़िया? खुद मिंबर से बैठ के उलमा बयान करते हैं कि 10 साल की उम्र में मौला का इनाद ने हजूर का कलमा पढ़िया और नबी पाक के उत्ते ईमान की गवाही दी थी कि आप सच्चे रसूल हो। तो मैं अर्ज करांगा कि बच्चिया 10 साल की उम्र में हजरत मौला अली ईमान लैके आए, तो मैं अर्ज कर दिया कि अहले बैदे पाक को अल्लाह ने तीन शर्त अता फरमाए, बड़ा वड्डा मुकाम उन्हें हासिल फरमाया, एक जिन्हां नूं हजूर ने तकिया। तकन तो मुराद यह नहीं है कि हजूर किसी से मुताज था, मोहब्बत ही मैं गल कर रहा कि हजूर नबी पाक ने खुद ऐलान फरमाया अन नजरो इला वजहे अली उन इबादा, अली का चेहरा देखना रब की इबादत है। दोनों का ये किसी सहाबी दे कोल बयान नहीं फरमाया बल्कि आका ने खुद बयान फरमाया, क्योंकि सारे बंदे सारिया हस्तियां सारे औलिया अल्लाह हजूर दे मुताज ने, हजूर अल्लाह तो अलावा किसी के मुताज नहीं ने, सारे बंदे हजूर का दीदार करन दे तमन्ना रखते हैं कि सानू हजूर का दीदार हो जाए। ते हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान इस वास्ते फरमाया ताकि उम्मत में सबक आ जाए कि अली का चेहरा देखना, मोमिनीन का चेहरा तकना। हजूर नबी पाक ने किसी पूछा कि अल्लाह के बली की निशानी की होती, मौला अली के शहनशाह बगैर ने ना आप बलिया के भी बली ने, पीर के भी परी पीर ने, आप दर से बहन वाले बड़े बड़िया हस्तियां बने। तो मैं अर्ज करांगा हजूर ने आम मुसलमान मोमन और ओलिया अल्लाह वास्ते की फरमाया, अर्ज की हजूर बली की निशानी की है? क्या बलिया को कोठियां ते कारा चौकियां होंदियां ने? क्या बलिया को मकतबे ते मदरसे चौके होंदे ने? बली की निशानी की है? सरकार ने फरमाया इजा रोज फिर अल्लाह, अल्लाह का बली होता है जिसका चेहरा देख के तेनों खुदा याद आया।
आम उम्मती दे हजूर दे उम्मत दे बली दी शान है ते मौला अली ते फिर मौला शहंशाह बनाया तो है ना साडा अहले सुन्नत दा अकीदा है उन्नी देर कोई बली नहीं बनदा जितनी देर उहदे सीने विच मोहब्बत ए अली नहीं आंदी क्या दा प्यार क्या सुभान अल्लाह हस्तियां ने जिन्हों दटिया जड़िया ने जमीन ने चलाईया और जिन्हों का लबास जन्नत आया जिन्हों का खाना जन्नत आया सुभान अल्लाह लेकिन सारे शर्फ जेड़े ने सानू जो भी मिले चाहे अहले बैत पाक हो या हजूर दे साहबी हो चाहे मदीना शरीफ हो या मक्का शरीफ या कुराने पाक हो सानू ते हजूर दे सदके मिले जिन्हां दा अकीदा तुहानूं कहे सुभान अल्लाह सानू ते ईमान भी कमली वाले दे सदके मिले सानू कुरान भी कमली वाले दे सदके मिले साहबी भी हजूर दे सदके मिले ते पंचतन पाक नूं भी हजूर ने पंचतन पाक बनाया अल्लाह करीम ने फरमाया जेड़ी जेड़ी मेरे महबूब के निकाह आई वो आम औरतां वगैरह नहीं मैं एक मिसाल देना होना वजीर आजम है वजीर आजम की घर वाले को कहा जाता खतूने अव्वल वजीर आजम घर वाले खुदूने अमल कह रहे हो जेडी इमाम भी आ रहे नबिया ने इमाम बन के आए थे अजमाज का आदम बंदा कोई ना करे वजीर आजम पीरी खतूने अमल करे तो मैं इतराज नहीं कर रहा मैं सिर्फ समझा रहा कि नबी पाक ने निकाह में जड़िया आ गई अल्लाह ने फरमाया तुम आम औरतां नहीं हो क्यों तुहाडे बिस्तर ते मेरे नबी ने आराम करना इतना मुकाम है अजमाज मुतारात का असि क्योंकि मन्नन वाले बैठे हैं मेरी मां हजरत फातिमा ज़हरा सदात की वालदा ने जिन्हें सैयद ने और फातिमा ज़हरा की वालदा ने और उम्मुल मोमिनीन आयशा सदीका पूरी उम्मत की मां है सुभान अल्लाह क्या सुभान अल्लाह कलमा जिसने पढ़ लिया ना नबी पाक का तस्लीम करना पैना कि हजूर की निकाह वाली मेरिया मावां ने सुभान अल्लाह नहीं तो कलमा कबूल ही कोई होना याद रखना मेरी गल कुरान की आया करीम है अल नबी औला बिल मोमिनीन सुभान अल्लाह कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह के अल्लाह ने फरमाया कि मेरा नबी मोमना की जाना का मालिक है सुभान अल्लाह अजर सा लेंदे ना ये भी हजूर का सदके ही लगा सुभान अल्लाह ये कुरान कहता मैं नहीं कहता अल्लाह सुभान तो मैं अर्ज कर रहा कि अल नबी औला बिल मोमिनीन अल्लाह ताला ने फरमाया जितने मोमन ने उनकी जान का मालिक मेरा रसूल है और जीड़ी जीड़ी उन्होंने निकाह बचाई है उम्मत की मां है सुभान अल्लाह क्या ना प्यारा क्या सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह और जब किसी का घर वाला फौत हो जाता है इज्जत तो बाद हुक्म है कि आगे निकाह कर सकती लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़वाजे मुतहररात हुज़ूर ने फरमाया जो मेरी जिंदगी में बीवियां ने ना वो क्यामत वाले दिन भी अल्लाह मैंने वही अता फरमाया सुभान अल्लाह उन्होंने एक आम वो नहीं जेडे आम औरत वाले ने बल्कि अल्लाह ने अकमल ने उनकी वजह कि उन्होंने हजूर की निस्बत मिल गई सुभान अल्लाह तो ख्वाब दे विच हजूर एक बार कबूल फरमान तुसी मौलाना मनीर साहब या किसी और उलमा दे कोल जाके कहोगे मैनू अज हजूर मिले ने मैनू बड़ा शर्फ हासिल होया क्योंकि हजूर ने फरमाया मैं तेनों गुलामी में कबूल कर रहा तेन एक बार कबूल कर डंडोरा मचाना पेड़ पेड़ जिन्होंने तीन दिन बारे हजूर ने मजने में खड़ा होके क्या होगा क्या ईशा सदीका बिंती अभी बकर मैं मोहम्मद अरबी इन्हें गवाह में अपने निकाह में तेन कबूल कर रहा अगर मन इशारे ही काफी है करीमा नाजल हुई अहले बैत पाक
नबी दे घर वाले हो मैं तुहानू इंज पाक कीता जिवें पाक करन दा हक है सुभान अल्लाह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हजरत उम्मे सलमा दे घर तशरीफ लै गए आपने अपना कमल खोलिया कमली काली कमली सुभान अल्लाह और बाकी दा आलम सी हजरत फातिमा दुजारा दे घर इमाम हसन दी विलादत दे बाद सादत हुई आप दा वुजू खराब नहीं होया आप दा गुस्ल खराब नहीं होया इमाम हसन दी विलादत दे बाद सादत तो बाद उसी वुजू दे नाल जेड़ा विलादत तो पहला वुजू कीता सी आपने सारियां नमाजां अदा फरमाई।